सो गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, दिस इज मी शाहफैज। सो भाई आज का प्रैंक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ एक बैटिंग प्लेटफॉर्म के बारे में जिसका नाम है 1xbet, जहाँ से आप इजीली बैटिंग करके क्रिकेट पे, फुटबॉल पे और काफ़ी ज़्यादा गेम्स पर कमा सकते हो करोड़ों रुपए, और आप अपना जीता हुआ अमाउंट इजीली विड्रॉ कर सकते हो पेटीएम, बैंक अकाउंट और यूपीआई के थ्रू। और जैसे आप सबको पता है अभी चल रहे हैं टेस्ट मैच T10 2022 और इंडियन सुपर लीग। और गाइज आप सबको मिलने वाला है यहाँ पे 1300 का वेलकम बोनस, और ये वेलकम बोनस अगर आपको चाहिए तो मेरे कमेंट में लिंक मिल जाएगा, आपको वहाँ से आकर रजिस्टर करिए और यूज़ करिए SHAH100 जो कि मेरा प्रोमो कोड है, और आपको 75 रुपये जमा करके 1300 का वेलकम बोनस ले सकते हो। तो जल्दी जाइए और आप भी बहुत सारे पैसे। जब से देखी है तेरी अदा, हुआ तुझ पे है दिल ये फिदा। तेरी आंखें तेरी बातें, हाय कैसे करूं मैं बयां। आज बहका हुआ है सुमा, थोड़ी बढ़ने दे नजदीकियां। तेरी सांसें तड़पाए, हाय कैसे करूं मैं बयां। हाँ हाँ ये रातें हसीन है, लगे तू भी रोमांस क्वीन है। आ जा बाहों में मेरी, छोड़ो ना ये शर्माना। जा नजरें मिला ले, देखो ना समा भी रंगीन है। ना बाहों में मेरी, छोड़ो ना यू तड़पाना। जब से देखी है तेरी अदा, हुआ तुझ पे है दिल ये फिदा। रुआ नारी मनहारी सुकुमालिन बतमा, आज तेरे जावा में। अरे तुम तो बड़े हैवी ड्राइवर हो भाई। ओ बेटा मौज कर दे, दे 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 मौज कर दे, दे दे तेरे तुम तो मौज कर दे, दे दे। I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacy.